से पानी मारते हैं ना, सब कमेंट कर दीजिए कितना दूर से पानी मारा जाता है। जैसे मतलब का सुना है पता नहीं, एक बार जो बोल दिया फिर वो उसी बार बार पूछेगा जाके लो, उसकी आदत है बार बार पूछना, तो मालूम ही है। हाँ बल्टी ले आएगा। निकाल दो पाइप, पाइप निकालो, पाइप निकालो। अबे बाल्टी भर लियो ना। नहीं